भाई अगर आप भी सोचे ना मैकडोनल्ड्स, केएफसी, बर्गर किंग यही सबसे बड़े ब्रांड है, इन्हीं के पास ही सबसे ज्यादा कस्टमर्स हैं। आज की वीडियो में जिस जगह पे लेके आऊँ ना, ये तीनों ब्रांड्स को अगर आप एक साथ क्लैब कर लो ना, तब भी इतने ज्यादा कस्टमर, इतने ज्यादा सेल, इतना ज्यादा स्वाद, इतना ज्यादा कमाल, इतना ज्यादा धमाल इनके पास नहीं है जो इस एक ब्रांड के पास है। और पहली बार इस ब्रांड के अंदर कैमरा जा रहा है और वो कैमरा आप हो, आओ लेकर चलो। मेरे फादर ने ना मुझे एक ही बात समझाई थी कि रात को जो बचेगा सामान उसको फेंक दो, नेक्स्ट डे मत लेके आओ। साहिल भैया नमस्कार। नमस्कार जी।